रहत करत हम नहीं खा सकत का। तुम भी खा सकते हो कि क्या नहीं खा सकते यार, तुम भी तो आखिर में इंसान ही हो, इंसान हो ना। का लल्लन भैया तुमको हम जानवर लगत का? वैसे लगते तो हो थोड़े। का भैया का बोला तू? अरे कुछ नहीं कुछ नहीं। अरे मनोहर भैया, अरे ले आओ यार पत्तल वत्तल जल्दी दे यार। अरे ला रहे हैं यार, थोड़ी तो ठंड रखो। अब एक आदमी है, क्या क्या करे अकेला। तुम जैसे आते हैं चुपचाप खा के चले जाते हैं, यहाँ नहीं जरा सी शर्म नहीं है कि आदमी का हाथ बटा दो। नहीं का जीजा हम तो कह रहे का ना तुझसे कुछ ना कह रहा, खा तू चुपचाप खा, अभी अभी ला रहा हूँ। हाँ तो देर काय करत हो,